Buddy, but when you come on a search, then just saying the answer first is not enough. This requires... मैं तुझ में हूँ तू मुझ में है जिता नहीं क्या बात but in this day when days get taken up by so much the space the numbers the people are extremely treasured fortunately has a facility of an outreach which these lenses are looking at. And I'm actually nervous about the two in front because you're actually blocking the view of all the people in the back. So you may want to come in the side. You can't get in front. After that, so what I'll share with you is that it doesn't really matter if the few are hearing the master firsthand. You are going to have access to this for posterity. So we have a responsibility. We are talking about issues that will be remembered. And I'm absolutely the wrong person to touch that button. Because I am all for the ephemeral. And I don't know where I am and where I'm going. And there are many others, I'm sure, here, like me, are not very hot on posterity. I can see you, Jatin Das, being the artist to the bones, the artist of artists, who has nothing between his kalam and his canvas, except he himself. Many others. But here I am celebrating a profound influence. I was trying hurriedly in the last 2 hours because we've been so caught up. There's been no time for any homework. Can you imagine 45 years of friendship and he wants to do a homework on me? At 12? 2 hours of accountability. I needed to freshen up and I was looking through all the books and that I've been very fortunate gift to be gifted. Thank God he was looking at my books finally. Otherwise the day I bring a book, he says, oh, it's a book on trees. So first time he's managed to look at my books, thank you very much. But after your unfair that remark is because वहाँ पे रख दीजिए is one side of the story. That's the tangible side of the story. There is an intangible part जहाँ पे सच्ची चीजें रखते हैं. क्या बात है. और वो ना इनके हाथ में है ना मेरे हाथ में. सही बात. और जहाँ रखी हुई है वो मायने रखती है. अब जब भी उनको निकाल के देखा जा सकता है वो एक किस्म का टॉनिक है. एक किस्म का इस माहौल में एक उपज है जिसकी हम सबको जरूरत है. अच्छा मैं आज की जो डायलॉग है यू कैन गो ऑन लाइक दिस टिल आफ्टर डिनर पर हमें
45 मिनट में आप बच्चों ये पीछे जो बच्चे हैं वो सब तरक्कुम करो, उनको बोलो या तो आगे आके बैठ जाए, कभी कभी हिंदी में भी बात होगी, कभी कभी अंग्रेजी में भी बात होगी, तो ठीक है, उड़िया में बात नहीं होगी, चाहे इंडिया नहीं, जतिन कैन ट्रांसलेट। अच्छा मुझे आज एक बेतुका बट आई थिंक अ वंडरफुल की, कोई डेढ़ घंटे पहले मेरे दोस्त मेरे हम सफर रमेश प्रसन्ना ने दिया इन दिस यूबिक्यूटस थिंग दैट इज द एंड ऑफ द थंब एंड द फिंगर ऑफ द मोबाइल, which I thought was quite appropriate at the very first instance. It was a quote by the most unlikely person to start the evening, Alfred Hitchcock. So I want to quote him. A dialogue should simply be a sound among other sounds, just something that comes out of the mouths of people whose eyes tell the story in visual terms. Yeah, right. It was difficult for me to find in this very spontaneous moment a more appropriate way to launch this journey with Raghu. In poetry or painting, we say ours is a shabd pradhan desh. Everything strings together with the word. But ye ek aise insaan hai jiski inki jo photography is a way of feeling, of touching, of loving. And I'm very keen on exploring how this actually happens. ये कुछ सोच के निकलते हैं क्या, कुछ सोच के जो शब्द में सोच होती होगी या पता नहीं कैसे सोच होती है, ये क्या चीज है जो दिल से दिमाग से लेकर उस उंगली के अंत में जाकर वो डिसाइसिव मोमेंट पे क्लिक करती है, वो जो है वो क्या है, क्या होना है, क्या होकर चला गया है, ये कब और कैसे ये दिमाग डिसाइड करता है। कुछ बात शुरू कीजिए रघु, फिर मैं और बातों से बात जोड़ता जाऊंगा। ठीक है, वैसे आप कुछ ज्यादा ही बोल गए हैं। वो भी आपकी गलती है और आप जानते हैं कि उसके बारे में कुछ कह दिया। हे भगवान, व्हाट अ लायबिलिटी यू क्रिएटेड फॉर मी विथ सो मच ऑल दैट। पर दोस्ती का फायदा ये होता है, इफ योर फ्रेंड्स कैन गिव यू दैट पुट यू देयर हु एल्स वुड, सो हियर आई बिगिन। हां जी चलिए, देखिए पहली बात तो ये कि सोच, गुरु नानक भी कह गए सोचे सोचना होइए जे सोचे लख बात। यू डोंट बिकम द थॉट, जो सोच में है वो धरती के बोझ में है, और जो ह्यूमन एनर्जी है इज कमिंग एंड गोइंग एंड फ्लोटिंग चेंजिंग अपियरिंग एंड डिसअपियरिंग येट इन अनदर ऑलमोस्ट फिजिकल फॉर्म। फॉर मी बीइंग अ फोटोग्राफर फिजिकल फॉर्म इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज एवरीथिंग गेट्स मैनिफेस्टेड इन द फिजिकैलिटी ऑफ थिंग्स। जी तो पहली बात तो ये कि परसों मैं हिंदुस्तान टाइम्स लीडरशिप, आई वॉज इन कॉन्वर्सेशन विद अनदर फोटोग्राफर स्टीव मैकनी, सो आई सेड दैट गॉड हैज बीन इंस्टॉलिंग वर्ल्ड्स बिगेस्ट कंप्यूटर इन ऑल ऑफ अस, एंड दिस कंप्यूटर यू कैन इंक्रीज द मेमोरी, यू कैन इंक्रीज एनीथिंग in this computer, because this is the most amazing computer God has been installing. But what is terrible about this computer
that you cannot format it. And creativity happens beyond ideas, beyond thoughts, even beyond philosophies. Even philosophies are born later on. First of all, it's a moment of experience and realization, and then you say, oh my God, this is what it was. And then that becomes a philosophy. Then philosophy becomes an idea that you keep repeating. When idea becomes a slogan without being supported with action, then it becomes politics, isn't it? तो इससे पहले कि आप की का experiential part जो है philosophy बन के thought बन के slogan बन जाए, you have to move on to something else. Otherwise you become a victim of it, of yourself, of that experience. तो जो सबसे बड़ी बात है creativity में, nothing is permanent, nothing is defined, and yet everything can be refreshing and so powerful. Because it comes from the unknown. And who gets it? कि जिसको भूख और प्यास है, जो ढूंढता है, और जो ढूंढता है वो वैक्यूम में. मैं आपको बताऊं कि अभी अभी जो आजकल मेरे अंदर चल रहा है तूफान, और मेरी बीवी और बच्चे मुझे मना करते हैं कि पापा आप समझते नहीं हैं दुनिया को, कि आप ऐसी बातें सोचने लगते हैं. मेरा मानना ये है कि क्राइस्ट, बुद्ध, प्रॉफिट मोहम्मद, अब राम और कृष्ण तो मैं कह नहीं सकता बिकॉज दे वर माइथोलॉजिकल कैरेक्टर्स और रियल कैरेक्टर्स आई डोंट नो. ऑल दीज बिग गाइज केम इन द फॉर्म ऑफ अ ह्यूमन बॉडी एंड दे डिसअपीयर्ड एंड दे वर नॉट गॉड. अगर खुदा होते, भगवान होते तो मरते नहीं. बट वट वॉज सो स्पेशल अबाउट देम, दे वर प्योर सोल्स कनेक्टेड विद द सुप्रीम एनर्जी. And that supreme energy would work through them, and if they touched a sick man, he'll get healed. They've come and they've gone. I promise you, nobody's coming back again. None of them. इसीलिए luckily Buddhism में कहते हैं find your own Buddha. क्योंकि अगर Buddha ने दोबारा आना होता तो Buddha होता अभी को. तो कहने का मतलब ये है कि मैं एक आप अक्सर कहता हूं मेरा जन्म बुद्ध पूर्णिमा में हुआ था, वो बुद्धा ना बुद्ध होगा. तो ये जो बातें हैं कि भगवान है हमारे और हमारे, वी आर सराउंडेड बाय द आइडिया ऑफ अ भगवान. ईच वन ऑफ अस वी मस्ट बी रिलेटिंग टू डिफरेंट भगवान. पर आप सोचो कि जिस दिन आप ये फैसला कर लो कि भगवान कोई चीज ही नहीं है, तो वॉट अ वैक्यूम इट क्रिएट्स अराउंड यू एंड द स्पेस इट क्रिएट्स अराउंड यू इज सो एम्प्टी एंड रिफ्रेशिंग कि न्यू पॉसिबिलिटीज ऑफ एक्सप्लोरिंग दिस वर्ल्ड यू एज एन एंटिटी हुज कनेक्टेड विद एवरी इंच ऑफ स्पेस एंड द कॉस्मोस. माई गॉड, वट अ पॉसिबिलिटी यार. अगर भगवान ही नहीं है तुम्हारे अराउंड, तो इससे खूबसूरत बात और क्या हो सकती. क्योंकि रिलीजन हैज बीन द मोस्ट डिस्ट्रक्टिव थिंग इन दिस वर्ल्ड. जस्ट अ मिनट. तो जब भगवान ही आपके आसपास नहीं है तो फिर बाकी क्या बचा, फिर तो तुम ही बचे जो हूं मैं. पर तुम भी कोई अकेले नहीं हो इस दुनिया में. तो मैं आजकल ये नई पॉसिबिलिटी देखता हूं कि कोई भगवान मेरे आसपास है ही नहीं. और वैसे ये है कि हिंदू फिलॉसफी में हर एक को हम भगवान मानते हैं, भगवान का रूप मानते हैं. जिसके दर्शन हो जाए वो अच्छा. और फोटोग्राफी में दर्शन इज यूनिक थिंग. दर्शन मीन्स सीइंग समथिंग और समबडी इन इट्स एंटायरिटी. To experience that is a darshan.
जैसे हमारे हिंदू फिलोसफी में है कि कण कण में भगवान है. मैंने ये ग्लास उठाया और नीचे देखा, नहीं भगवान दिखाई दिया. मैंने राजीव को कहा पीछे हटना, तेरे पीछे तो नहीं है भगवान छुपा, उसके पीछे भी नहीं है, आगे भी नहीं है. तो उसका मतलब मैंने ये समझा कि कण कण में भगवान. आप सभी हिंदी समझते हैं? तो कण कण में भगवान का मतलब मेरे लिए ये निकला कि दुनिया में छोटी बड़ी ऊंची नीची कोई भी चीज जो है इग्नोर करने लायक नहीं है. When you begin to connect with big and small, every inch of space, तो जब आप इतना करीबी से कनेक्ट करने लगेंगे तो जिंदगी के दर्शन लाजमी हैं. So that is दर्शन. तो ये कुछ चीजें जो आपने कुछ लोगों में देखी, सदगुरु जी हो, हिजोरनेस दलाई लामा हो, मदर टेरेसा हो, या गुरु जी हो, ये सब एक मोमेंट थे, एक साधना थी, एक क्या चीज थी? देखिए कहते हैं हर रूप भटकती है, हर आत्मा भटकती है, कुछ ढूंढती है जिंदगी. और सब पे किताब लिख चुके हैं, सब पे बड़ी बड़ी किताबें लिख चुके हैं, सब पे मैंने बड़ी बड़ी किताबें की हैं. लिखी गलत शब्द गलत है, बन गई है किताबें. नहीं, आजकल एक्सपीरियंसेस भी साथ लिखने लग गया हूं, क्योंकि उसके बिना मुझे थोड़ा इनकम्प्लीट लगने लग गया था. अच्छा, शब्द इतने मायना रखने लगे हैं? कुछ कुछ. चलिए फिर आगे बताइए. तो ये जो गुरु हैं, ऐसे बड़े बड़े योगी जो हैं, ये भी अब जैसे दलाई लामा है, मैं उनके साथ 5-6 दिन सिर्फ उनको फोटोग्राफ कर रहा था टाइम मैगजीन के लिए, 20 साल पहले की बात है. तो मुझे कहने लगे, जब मैं जाने लगा तो मुझे कहने लगे, ठहरी यू माय ओल्ड फ्रेंड, आई मस्ट गिव यू समथिंग. तो मैं रुक गया, आई स्टॉप्ड, एंड ही goes to his altar, he looks at it, he picks up a stone, he does a bit of puja, and then he gives it to me. So I receive it with both my hands, and I thank him. So when I come out, I put it in my camera bag, because for me, my camera is very important. Your body. So maine socha, let my camera be blessed. So kuch hafton, mahino ke baad, I used to get uneasiness in my, heart or in my burning sensation, and I used to feel very uncomfortable. So ek din maine socha ki mujhe His Holiness ne ye stone diya, dekho to sahi. To dekha itna bada stone, uske andar ek hole tha. Maine uske andar dhaga dala, gale mein dal liya. So when it became too intense for me to take it, I remember the day before I was in Amritsar, there was a Sikh procession going on trucks, and I was running after those trucks taking pictures, getting breathless, stopping for a minute and running again. And the next day when Naresh Rehan performed tests on me, he said, you have 90% blockages in all your arteries. And when they did the final test, they said my heart was functioning 100% without any difficulty, but one jolt and you can drop dead. So I went through heart surgery, and then my wife said, let's go to His Holiness and thank him for this. So we get an appointment to go to Dharamshala. We go there, me, my wife, my 2 daughters. So he receives us, he spends an hour with us, chai and all that, and a lot of affection. And my wife keeps nudging me, tell him, why have you come here? Now, it was a bit too much to say to him, but finally I had to say it. I said, Your Holiness, I have come to thank you. He said, thank me for what? I said, Your Holiness, I had 90% blockages, and your stone saved me. He says, you can say what you like. And and
Then finally, when he came to say bye-bye to us, he gave a nice hug to my wife and blessing to my daughters. Usually when we meet, he extends his hand, I kiss his hand, and then he pulls me in. My head goes on his shoulder and his head comes on my shoulder, and we have a bit of a prolonged hug, and that energizes me a lot. But this time around, after saying bye-bye to my children and Meeta, he extended his hand, I kissed it, he pulled me in, my head went on his shoulder, he put his head on my chest. हिंदी और इंग्लिश दोनों अंग्रेजी हिंदी बोले कुछ कई लोग हिंदी बोलने वाले अच्छा तो उनका उनका सिर इस दफे मेरे शोल्डर पे नहीं मेरे छाती पे एंड ही हेल्ड मी टाइट एंड आई वाज गोइंग लाइक सो मच एनर्जी एंड पावर एंड माय वाइफ इज स्टैंडिंग एंड वॉचिंग व्हेन आई कम आउट शी सेज सी देखो क्या किया हिज होलीनेस ने फिर से तुम्हें. Now he is doing it on his own. These spiritual saints, they do not wait for anybody. They do it themselves when they know the need of a person. So, aise logon ke darshan. Acha, main ye kahunga ki I haven't met Allah or Christ or Ram or Krishna and Buddha, but I am sure they must have been like His Holiness Dalai Lama. They must have been. And let me tell you, Buddha was very little known. Of course, 300 years. And today, he would have disappeared. His Holiness is most revered and loved by various communities, nationalities all around the world. So is Sadhguru. So was our Guruji. Our Guruji had very limited audience. But he was only a kind of a faith healer, magician. You walk in, he'll look at you and he'll heal you right away. You come with somebody because you're dying of diabetes and he'll give you so much jalebis, ki ye jalebi khao. You are horrified, ki ye Sadhguru kya kar rahe hai yaar? मुझे तो डायबिटीज है और ये मुझे जलेबी दे रहे हैं. देन ही लुक एट यू एंड से कि ये खा के कल टेस्ट करा लेना जाके. सो दीज आर द पीपल आई हैव जलेबीज. बट एक्चुअली यू ब्रॉट अ वेरी इंटरेस्टिंग पॉइंट ऑन द यू स्पोक अबाउट द फिजिकल टैंजिबल मैनिफेस्टेशन. यू स्पोक अबाउट द बुद्धा. In fact, Buddha never wanted a single image of himself. And had it not, and in fact, it had almost disappeared. 300 years from his Sangha, they would not have been a Buddha. His earliest images are his footprints, his tree, his empty space. Yeah. And strangely, a Machiavellian king, Ashok, felt that this was his vehicle towards exercising power and compassion. Connecting the two. Connecting the two. Baatein zara piche kam kare to hamare liye aasan ho jayega. Piche, especially in that area, please less talks. Haan yaar, aise bhi nahi hai. Hum itne bhi khali nahi hai. It's better that we try to connect. So Buddha, the first images started to appear much 300 years later. कि वो उस image के जरिए the philosophy, the intangible became tangible. Absolutely. And इनका काम image का है. मगर image के पीछे जो भावना है और जो intangible है वो तो हम सब जानते हैं, उस पर हम चर्चा करेंगे. But एक मिनट. In creativity, when the intangible becomes tangible. Or vice versa. That's a creative moment. Sure, that's well defined. But ab zara photography ki baat kare. Raghu has this
vacuum that he calls his God on his side, like some of us have a pocket camera. So ye, how do you know, Raghu, that when is the picture going to happen? One second. मैं इसपे कुछ दिखाना चाहूँगा. दिखाओ. कोई लोग देख सकते हैं पीछे. यार तुम्हें कोई नया ढंग ढूंढना पड़ेगा. अगर आप खड़े रहेंगे तो हमारे छोटे से ड्राइववे में कम 5-6 लोगों को कुछ नहीं दिखेगा. यदि आपका कैमरा भी ना छोड़ी नहीं तो 5,000 लोगों को नहीं दिखेगा. इज इट ऑल राइट? ओके, ठीक है. तो वो नीचे बैठ जाए ना, फिर आसान है. तो मैंने अभी जल्दी 10 मिनट पहले मैं रघु की एक पुरानी किताब देख रहा था, जो मुझे इन्होंने मेरे ख्याल 80 में दी गई उस शतक में, वो ताजमहल पे, जो मेरी नजर में पब्लिशिंग इतिहास की एक बेहतरीन टैलिस्मैन है, एक कसौटी, और जिससे स्केल के तौर पे, सब्जेक्ट के तौर पे, साइज के तौर पे, सब साइज, सब मीडियम के तौर पे एक गहरा इंप्रेशन छोड़ा था. तो मैंने तीन जल्दी जल्दी में, हजारों हैं, मैंने इनकी कुछ किताबें रिव्यू भी की हैं, उसकी रिव्यूज, एक रिव्यू तो मेरे हाथ में जो कोई 30 साल पुराना है, उसमें कुछ चीजें थी जो मैं अगर मौका मिले तो पढ़ूंगा. मगर तीन फोटो जल्दी जल्दी देखिए, मैंने कहा जल्दी इनको स्कैन करो और दिखाओ. अब ये कौन सी है? हाँ, अब ये औरत कब उस लड़के के हाथ से ये बच्चा देखेगी, और ये जो जीवन का एक नजारा है एक टैलिस्मैनिक इमेज के साथ कैसे जुड़ जाता है, ये खिड़की के साथ कितने घंटे खड़े होंगे. इन्होंने, मुझे पक्का पता है कि उस औरत को नहीं कहा कि लड़का पकड़ाओ, ये सब नहीं हुआ. एक और दिखाओ. नेक्स्ट नेक्स्ट. हाँ, अब ये देखो, मेरे को एक मेरे मित्र हैं जो हमारे कॉमन दोस्त हैं, मधु खन्ना, मधु त्रिहन कहती थी कि ये अच्छी लाइटिंग वाली है, अरे तो वो दूसरा है. चलो मैं इसी का ये कह देता हूँ. अब ये भी बात तो वही है कि कितने घंटों इंतजार किया होगा कि उनका सब्जेक्ट जो शाद चार जो जो ताजमहल है उसका फ्लैश फोटोग्राफी इसके वैक्यूम ने लेना चाह, तुम्हारा वैक्यूम ले रहा ना यहाँ पे फोटोज की, उसका भी फ्लैश बल्ब है तो. और तीसरा दिखाओ जरा. ये अब मैंने सच्ची पूछी, ये कोई 30 सेकंड में ली थी. हर फोटो में मैं कोई कम से कम आधा घंटा बात कर सकता हूँ जो आप सुनने नहीं आए. ये मेरे मेरी दोस्त मधु त्रिहन कहती थी कि ये पता कि आती है कैसा, इसको पता कैसे चलता है, वहां पे झुंड खड़ा होता है फोटोग्राफर्स का. मैं बताता हूँ कैसे. बात तो खत्म कर रहे हैं. 50 लोग खड़े होते हैं, 50 लोग खड़े होते हैं, वो झुंड में कभी होता ही नहीं, वो कहीं और जाके खड़ा होता है. ये पहले से जानता है फोटो कहां से आएगी इसकी. अब यहां देखो, ये बिल्कुल बिना किसी हिचक के मैं कह सकता हूं कि यहां पे एक फ्रेंच टूटी हुई जिससे ताज दिख रहा है, उसको ये दिख रहा है ताज. और अब ये उसी के पता नहीं कितने चंद मिनटों या चंद घंटों या चंद दिनों के बाद एक अर्थी लेकर जा रहा है, और उसने कहां इस ताजमहल को फ्रेम किया. तो संजीव, ये कैसे होता है? जी तो नहीं बताऊंगा, जी तो मेरा राज है. तो यही तो आप खोलने की कोशिश. खोल दें. नहीं, ये बहुत जरूरी है. ऐसा है, टिल इट हैपन्स यू कीप trying. Now, so where is spontaneity? No, till it happens, I don't keep trying. I make myself available mentally, physically and spiritually. And when you begin to connect with every inch of space, yeah, duniya mein shor bahut chal raha hai. I think this is the second time our speaker. Why doesn't Asian Heritage Foundation find just a way to stop people speaking and ask them to join us? If they're really not enjoying it, either go away or join us. Who is speaking? Is it a phone?
It does distract. It's distracting me. Why do I hear all kinds of voices? Are they from my past or something? That metaphorically. अरे यार हम लोगों को भी सोचो हम भी कोई किसी चीज के जानवर हैं हम भी सुन रहे हैं नहीं देखिए एक एक फ्रेज है फोटोग्राफी में बड़ा पॉपुलर अ गुड फोटोग्राफ इज वर्थ अ थाउजेंड वर्ड्स मैं कहता हूं अ थाउजेंड वर्ड्स कैन बी लॉट ऑफ नॉइस हाउ अबाउट सम साइलेंस और दुनिया का जो सबसे बड़ी आर्ट फॉर्म चाहे वो सिनेमा में हो चाहे राइटिंग में हो चाहे फोटोग्राफी में हो स्पेशली म्यूजिक में हो मुझे वो लगती है जो मुझ में साइलेंस क्रिएट करके चली जाए अब हम बुद्धा की बात कर रहे हैं एक सेकंड साइलेंस के बाद में आई कांट हेल्प बट सेइंग मे बी वी आर रॉन्ग देयर वाज अ ग्रेट फ्रेंड ऑफ माइन कॉल्ड जॉन केज वेरी वेनमेंट म्यूजिशियन ही क्रिएट्स रिपल्स एंड एग्रेशन नो नो द होल वन रूट साउंड ऑफ साइलेंस यू नो टॉकिंग अबाउट द साइलेंस इन द साउथ He said, if you ignore sound, it becomes noise. Very good. So Buddha ki ek badi badhiya kahani. Kehte jab Buddha ko enlightenment hogi, main tezi se isko khatam karunga. To Buddha gaon gaon, shahar shahar jane lag gaye. Aur apna used to give his discourse. To ek chote shahar mein unko jana tha, to ek bade banyan tree ke niche unke liye ek स्पेस बनी हुई थी जहां ने उनको आके बैठना था तो हजारों लोग बैठे थे बुद्धा की इंतजार कर रहे और वो लेट होते गए तो क्या होता है व्हेन देयर इज सो मच ऑफ ऑडियंस दे बिगिन टू टॉक विद ईच अदर सो इतना शोर मचा हुआ था एवरीबडी वॉज टॉकिंग टू एवरीबडी एल्स बिकॉज बुद्धा वाज़न्ट देयर तो जब फाइनली बुद्धा अराइव्स ही कम्स एंड स्टैंड्स ऑन दिस लिटिल स्टेज अंडर द ट्री उस तब लाउड स्पीकर तो होते नहीं थे कि हेलो हेलो हेयर कम्स बुद्धा साइलेंस सो ही स्टैंड्स देयर अंडर द ट्री मोबाइल फोन बंद करो मोबाइल फोन बंद करो और ये झाम झमेले छोड़ो तो व्हेन ही कम्स एंड स्टैंड्स देयर समबडी ऑफर्स हिम अ फ्लावर सो ही इज स्टैंडिंग विद अ फ्लावर एंड लुकिंग एट द ऑडियंस And when the audience begins to see him, the silence begins to travel. Ke shanti chalne lagti paida. Is space se, us space se, idhar se, udhar, aakhir tak silence ho jati hai. Sab silence ho jane ke baad, Buddha jo hain, wo khade hain, phool leke. Wo phool ko niharte hain, sab ko dekhte hain, और ये माना जाता है कि जो ऐसे सेंट्स होते हैं या जैसे हमारे गुरु जी या हिज होलीनेस और इवन सतगुरु इट्स सपोज टू बी दैट व्हेन दे कास्ट अ ग्लांस ऑन यू यू कैन बी हील्ड सो ही वॉज हीलिंग एवरीबडी एंड द साइलेंस वॉज रिस्टोर्ड ही डिड दैट और उसके बाद उन्होंने फूल को चुम्मा वहां नीचे रखा और चल दिए चुनने के बाद मुझे याद आया और सृष्टि का सृजन कैसे हुआ सबने पूछा टाइम क्या है स्पेस क्या है और इस बातचीत में विश्वकर्मा या किसी को भी एक फूल पकड़ाया तो फूल को उन्होंने सिर्फ सूंघा और सब स्पष्ट हो गया तो ये मैं दूसरे कभी कभी पकड़ के लाना पड़ता है मेरे दोस्त को फोटोग्राफी के बारे में नहीं क्रिएटिव हमारा क्रिएटिव क्रिएटिव कल्चरल इंडस्ट्री पे ये पूरा जो मुहिम हम कर रहे हैं तो यही है कि सब चीज जुड़ी हुई है जुड़ी हुई हम विष्णु धर्मोत्तर पुराण की बात करते हैं तो कहते हैं कि भाई अगर आप आर्किटेक्ट बनना चाह रहे हैं तो नृत्य सीखो अगर नृत्य सीखना चाह रहे हैं तो मूर्तिकला सीखो मूर्तिकला सीखना चाह रहे हैं तो संगीत सीखो संगीत जानना चाहते तो कविता तो जानना जरूरी है मनाजन है और संगीत जानना चाहते तो फिर गणित का जानना भी जरूरी है तो ये सब चीजें दे आर ऑल कनेक्टेड लाइक चार्जीम्स माई वन ऑफ माई गुरुज सेड एवरीथिंग इज कनेक्टेड सो व्हेन वी ब्रिंग अ पर्सन एज इवॉल्व्ड एंड एज ह्यूजली इंपॉर्टेंट
to the creative and cultural industries of this country as Raghu Rai, then we are really trying to find that thread that connects the fabric. And that's the man he is. So my box photography bhi to aane do. जो आपने पूछा था उसका तो जवाब मैंने दिया नहीं अभी वो दे दीजिए पहले नहीं वो ये था कि आप वेट करते हैं आप क्या करते हैं तो जब साइलेंस आपके अंदर होती है तो योर सेंसर ऑफ योर हार्ट इज रेडी टू रिसीव एंड परसीव एनीथिंग एंड एवरीथिंग व्हेन यू आर कनेक्टेड विद एवरी इंच ऑफ स्पेस यू बिकम अ पार्ट ऑफ द होल सो यू आर नॉट अलोन सो The whole space begins to beat for you. And when you miss a heartbeat, you've lent that heartbeat to the ongoing magic of life. And when you capture that moment, you've lent a heartbeat that is living for itself. And now, the revelation, that's the time. Because what is magical about photography and documentary photojournalism and creative photography is to be here and now. When you are here and now, which means you are completely mentally, physically and spiritually connected. And when you stand connected, life begins to play for you. Wonderful. So the decisive moment is just technicality. Absolutely. It's the process. That was the way Henri Cartier-Bresson felt it. But I am an Eastern man, I feel it differently. Well, you know, since we both know Cartier-Bresson well, and he's a dear friend, very difficult in the Jungian model for him to be classified as Occidental. He has a huge amount of universal spirit, and you know that too. Okay, so listen, another photograph. I have a feeling that जैसे किशोरी अमोलकर को आप ने सुना फिर म्यूजिक के साथ आपका बड़ा संबंध है वो बाद में भी बात करेंगे अगर समय मिला तो एक और चीज है जो आप बार बार दर्शाते हैं किशोरी का गुस्सा तो सब जानते थे आपने महसूस आपने एक बार उसका पूरा एक्सपीरियंस लिया तो वो घर गई और कहा कि आप जाइए तो आपने उसको साफ कहा कि जान दूंगा पर जाऊंगा नहीं जान दे दूंगा जाऊंगा नहीं तो उन्होंने भी कहा पागल आदमी है आ जाए फिर तो ये जो पर्सिवरेंस की बात जो है ये एक किस्म का हट एक किस्म का इंट्यूशन कि अब शायद कुछ आए एक किस्म की इंस्टिंक्ट की कुछ आने वाला है और ये भी जानना कि आपका काम खत्म नहीं हो गया एक किस्म का प्रोफेशनलिज्म ये सब हठ योग नहीं हो सकता हठ योग ये वोकैबुलरी टुडे हठ योग नहीं इट्स नाइस टू मैं इनको धीरे-धीरे बता दूं ना कहानी ये तो वायरल होना चाहिए भाई हठ योग नई चीज है हठ योग कि किशोरी जी को मैं दिल्ली में कॉन्सर्ट में मिला मैंने कहा किशोरी जी मैं बड़े बड़े संगीतकारों पे बुक कर रहा हूं 12 संगीतकार जिसमें हम आपको भी रखना चाहेंगे कहती हाँ हाँ रघु भाई ठीक है तो मैंने कहा मैं आपको वैसे तो यहां दिल्ली में बहुत फोटोग्राफ किया तो मैं बॉम्बे में आके आपके घर में आपके साथ थोड़ा समय बिताना चाहता हूं कहती हाँ अगले हफ्ते मैं बॉम्बे में हूं आप आ जाओ तो मैं बॉम्बे पहुंचता हूं फोन करता हूं किशोरी जी मैं आ गया हूं बॉम्बे में तो आ जाऊं कहते हैं हाँ रघु भाई आ जाओ तो अब उनके घर में गए तो मॉडर्स सा उनका हाउस और उसमें देयर वर फोर लेडीज वन वाज किशोरी जी मदर वेरी ओल्ड लेडी जिनके हमने चरण छुए आशीर्वाद दिया और दो थी उनकी शिष्य तो उन्होंने चाय वाय पिलाई पूछा नाश्ता करेंगे मैंने कहा नाश्ता तो करके आया तो अब चार लेडीज छोटी सी स्पेस में तो मुझे थोड़ी शर्म सी थोड़ा वो अजीब लग रहा था कि कैसे करूं क्योंकि कैमरा निकालना शूट करना
थोड़ा एग्रेशन होता है इनिशियली, तो मैं धीरे धीरे अभी शुरू किया था, तो किशोरी जी मुझे कहती हैं, रघु भाई अब तुम जाओ। अरे मैंने कहा मर गए कि मैं अभी आया हूं, अभी शुरू किया, और कहती हैं जाओ। तो मैं ऐसे डम फाउंडेड में देख रहा हूं, कहती हां रघु भाई अब आप जाओ। मैंने कहा किशोरी जी जान दे दूंगा, नहीं जाऊंगा। तुम की हंसी निकल गई, कहते जाओ यार जो करना कर लो। तो द परसेवेरेंस इज समथिंग दैट द यंग जनरेशन हैज टू अंडरस्टैंड। हट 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 योगा। एक और प्रश्न जुड़ता है रघु, नाउ यू डोंट टेक अ फोटोग्राफ, यू एक्चुअली मेक इट। ना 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 उल्टी बात। नहीं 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 मैं आई रिसीव इट, आई रिसीव इट। चलिए मानता हूं, करती मंजूर। नीदर आई टेक मंजूर मंजूर। नहीं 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 मैं टेक्निकल बात कर रहा हूं। आई एम नॉट गुड टू लेट यू गो बैक टू द पोएट्री। चलो, डिजिटल एज से कई तब्दीलियां आई और पोस्ट आपके भाई के साथ आपकी चर्चा होती थी, जो है वो है। और आपने पहले आपने भी ये कहते थे मुझे याद है, मगर फिर आपने देखा कि टेक्नोलॉजी के कुछ फायदे हैं और टेक्नोलॉजी से कुछ और भी चीज किया जा सकता है, जैसे पेंटर्स आजकल देख रहे हैं, जतिन भी इधर आए हैं, मगर वो तो अब भी पेंट और कैनवस तक उनका सीधा संबंध है और कंप्यूटर्स तक नहीं पहुंचे। वैसे इनको डर लगता है टेक्नोलॉजी से, इसलिए नहीं छूते। वो बात दूसरी, मगर आपने लिया और कुछ हद तक उसको इस किस्म से अपना लिया कि जो भी आप उसमें कर रहे हैं हमें उस वो अखरता नहीं है, क्योंकि हम सोचते हैं कि इस मशीन को समझने के लिए भी तो कोई अफलातून चाहिए, कोई ना कोई तो चाहिए जो इसको समझकर इससे जो निकालना जो निचोड़ना इसका जो रस है वो कैसे उसको ढाल के रखे। तो ये आप क्या कहना चाहेंगे आज की जो फोटोग्राफी की जनरेशन में से कुछ जवान फोटोग्राफर्स भी बैठे हैं, क्या फोटोग्राफी देखने में महसूस करने में और क्लिक करने में खत्म होती है, या उसके क्या कहते हैं ग्रीन रूम तो नहीं कहते, क्या कहते हैं ब्लैक फोटोशॉप, ब्लैक रूम भी कह सकते हैं अभी, डार्क रूम होता था, फोटोशॉप, अब डार्क रूम और फोटोशॉप यहां तक आ गया। तो ये सब इसका जो खेल खेला जा रहा है वो आपकी नजर में कहां जा रहा है? ये तांडव नृत्य बहुत जरूरी है। है तांडव? हाँ बिल्कुल, अंत भी होने वाला है। नहीं, क्योंकि डिजिटल, देखिए जब टेक्नोलॉजी का आप यूज अंधाधुंध करते हैं तो वो तांडव नृत्य के समान है। पर मेरे जैसे की जनरेशन में थोड़ा फर्क ये है कि मैंने 30-35 साल तक तो फिल्म कैमराज यूज किए हैं, तो मेरे पास जो ओरिजिनल फोटोग्राफी का डिसिप्लिन जो था वो बन चुका था। पर जब डिजिटल टेक्नोलॉजी आई तो पहली बार जब मैंने पहला कैमरा खरीदा जो सिर्फ 6 मेगापिक्सल और क्वालिटी भी अच्छी नहीं थी, बट द मैजिक मोमेंट्स वर यू टेक अ पिक्चर एंड यू कैन सी इट राइट नाउ, द एबिलिटी टू सी व्हाट्स गोइंग ऑन वे योर स्टेप्स आर गोइंग ऑन। पेंटर जो है अगर वो मेडिटेटिव स्पेस में ब्रश लगा रहा है तो ही कैन सी हिज जर्नी वेयर ही इज गोइंग। और हम सारा दिन तस्वीर खींचे, 10 फिल्में 20 फिल्में खींच के रात को घर पहुंचे, दूसरे दिन प्रोसेस हो, इतना गैप मेरे लिए झेलना बड़ा मुश्किल होता था। तो जब ये टेक्नोलॉजी आई, you click a picture and see it right now was so amazing, kyunki dekhiye jo state of mind jo insaan ki hoti hai in any given situation, jab aap wahan pahunchte hain sometimes you are you know already stuffed up with some previous problem or some ideas, and when you try to take pictures wo raaste mein tumhare badha bani hoti hai and you are still trying to take pictures because you have to do the job. Agar aisi hi sthiti mein aap photograph kar rahe hain with the digital technology, at least pehla dusra teesra chauthe click mein you can see yourself,
where your steps are going. And man, being watchful is such a powerful experience. That's wonderful, being watchful. Yeah, that you transform yourself for the next moment. And so it's constant transformation. Absolutely. Constant beginnings. Absolutely, constant beginning. There you are, there. Kabaji. So, Raghu, आप भी जानते हो मैं भी जानता हूँ कि ये रात भर का और ये बातें सबको मत बताना अगर आप जानते हो कि ये रात भर तक चल सकती है बात बाकी कौन जानता है बाकी तो आप बता रहे हैं मैं कह रहा हूँ कि ये बातचीत हमारी रात भर चल सकती है मगर और कई चीजें हैं मेरे पास हजारों प्रश्न लिखे थे ये मौका नहीं है हम लोग ऑडियंस इज वेरी नहीं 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 मुझे ऑडियंस को अपने लोग हैं यार अपने हमारे ऑडियंस को इन्वॉल्व करना भी एक और एक समय का अनुशासन है जो मैं अब आहिस्ता आहिस्ता उम्र बीतने के बाद एहसास करने लगा हूं कि उसका मायना है आप लोगों उसमें भाग लेना जरूरी है तो मैं सोचता हूं कि खत्म करने से पहले इसके पीछे कुछ और भी चल सकता है मैं कुछ ऐसी चीजें जो उत्तेजित हैं और जो बर्निंग इश्यूज हैं और जो आप सचमुच छूना चाहते हैं इसी समय जो मैं नाकामयाब रहा हूं जो ये पकड़ भी रहे होंगे तो मैं उनको अलग ले गया कुछ पूछना चाहे जो मेरे ख्याल प्रश्न हो स्टेटमेंट्स हो सकती हैं मगर फिर वो जरा एक और भाषण हो जाएगा और मेरी नजर में पता नहीं कितने माइक्रोफोन्स हैं वहां पर है या नहीं है सर जी दो माइक्रोफोन है ना तो अगर हाथ खड़ा करें कुछ पूछना चाहे तो वो हाँ चंद्रकांत जी चंद्रकांत पांड्या इज वन ऑफ माई क्लोजेस्ट ये तो हमारे गुरु भाई हैं ये गड़बड़ करेंगे इनको मत दीजिए आप तो जरूर ही देंगे आप तो जरूर ही देंगे डोंट टेक इट फ्रॉम मी वेरी एक्साइटिंग एंड फिलोसॉफिकल इवनिंग देर आर सम पीपल हु हैव लॉस्ट देयर विजन बट नॉट लॉस्ट देयर साइट फॉर द विजुअली हैंडीकैप हाउ कैन दे रिसीव व्हाट यू हैव रिसीव्ड किसी ने मैं नाम मुझे याद नहीं है किसी ने एक ब्लाइंड आदमी से पूछा कि हाउ डू यू सी द वर्ल्ड ही सेज आई सी द वर्ल्ड फीलिंगली आए हाय क्या बात है देखिए दिक्कत यह है कि हम बुद्धिजीवी समझदार पढ़े लिखे लोग जो है ना हम बुद्धि से दुनिया को देखते हैं फीलिंगली नहीं देखते हैं बल्कि हमें भी मैं तो ये भी कहता हूं कि मेरा देश मेरी सारी दुनिया मुझे इससे इतना प्यार है कि मैं आंखें बंद करके भी ना फीलिंगली स्निफ करता हुआ भी पिक्चर्स खींच सकता हूं तो बात तो ये यहां आ जाती है अब देखिए माफ कीजिएगा कि जो हैंडीकैप्ड है इस हद तक उसके लिए इतना ऑब्वियस सोल्यूशन तो नहीं है सिवाय इसके कि उनको फिर से नई आंख मिल जाए कब वो नेत्र खुले नहीं नहीं शब्दों के एहसास बहुत हैं शब्द वो एक शब्द कहेंगे वो दस समझ जाएंगे शब्द अगर कोई सही शब्द हो जो समझा सके रघु की फोटोग्राफ्स तो उससे दस गुना आगे चले जाएंगे मेरा ये तजुर्बा है इन द फिलोसॉफिकल जर्नी यस श्योर नहीं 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 सिर्फ लिटरली डिस्क्राइबिंग अ फोटोग्राफ दे विल टेक 2+2 इज नेवर 4 इवन अमंग्स द वर्ल्ड ऑफ ब्लाइंड समथिंग एल्स सम मोर क्वेश्चंस Okay, so I have the duty to ask. हम लोग यहाँ काफी कुछ पागलपन करने की कोशिश कर रहे हैं इसके आप हम सफर रहे हैं आप तो इस घर में रहते थे कोई 30 साल पहले या 40 साल पहले 40 साल पहले पर हम टॉप फ्लोर पे रहते थे हम नीचे के भीड़ भड़के से वाकिफ नहीं थे नथिंग मेटाफोरिक 2000 रुपए किराए देते थे काश वो जमाने वापस आ सकते इसी कारण हम यहां छोड़कर वापस जा रहे हैं जहां सस्ता मिले मगर अब आपके पास जा रहे हैं तो पीछे पीछे भागते हैं और क्या करें मगर ये यदु रघु आपने जो यहां देखा जो कलाकारों की कृतियां जो डिजाइनर्स ने जो हम लोग इतने सालों से कोशिश कर रहे हैं इस पे कि हमारे दर्शक और जो लोग यहां बैठे हैं वो आपकी नजर से इस सृजनात्मक उपज के बारे में कुछ सुने तो आपके शब्दों की जरूरत है आप विजुअल पोइट्री क्रिएट
कर रहे हैं अपने कारीगरों के साथ और जो उसमें जो कलर्स का ब्लेंड है जो फॉर्म्स की सेंसिटिविटी है कि देखिए फोटोग्राफर जो है ना देखिए जब बच्चा जो होता है छोटा बच्चा जो माँ के साथ खेल रहा होता है तो उसको जब माँ पे बहुत प्यार आता है तो क्या करता है माँ को काट खाता है प्यार से मेरा तो दिल करता है इतनी ऐसे ऐसे टेक्सचर्स और कलर्स और फीलिंग्स यहाँ जुड़े हुए हैं कि खा जाऊं उनको इंक्लूडिंग राजीव सेठी क्योंकि मैं तो फिजिकल आदमी हूं यार सच्ची सी बात है पर ये कि आहा इतनी खूबसूरत दुनिया है कहते श्री अरविंद जो थे उन्होंने अरविंद क्यों क्रिएट किया कहते हैं जब वो मेडिटेशन से बाहर निकलते थे तो देखते थे कि हमारा शहर हमारी दुनिया इतनी गंदी है इतना गार्बेज इतनी अनप्लैंड है एवरीथिंग तो उन्होंने वो जो अंदर का जो मेडिटेटिव एक्सपीरियंस की खूबसूरती थी उसको धरती पे लाने के लिए ऑरोविल क्रिएट किया ताकि विजुअली ऑल्सो जहां वो जी रहे हैं तो आई विश कि आपको भगवान इस देश का प्रधानमंत्री बनाए हे भगवान और आप वो खुशहाली लाएं पूरे देश में वो क्रिएटिव स्पिरिट लाएं कि हर कोई जो है कहे कि हम तो अरे इन्होंने जो एयरपोर्ट क्रिएट किया बॉम्बे में ऐसा दुनिया में कहीं एयरपोर्ट नहीं इट्स लाइक वॉकिंग थ्रू अ म्यूजियम विथ एवरी टाइम न्यू सरप्राइजेज एंड न्यू अवेयरनेस कि ये बंदा करता क्या है कैसे कर लेता है और फिर बालों पे सफेद रंग लगा के बैठ जाता है अच्छा अच्छा तो मस्क कट शॉट रघु का पहला लॉन्ग प्लेइंग रिकॉर्ड यारी अकबर जी का देश मल्हार था अच्छा और फ्रॉम रेन ड्रॉप्स to tears. Your eyes, Raghu, are like your clouds. They move, they dance, they're turbulent, they're serene, aur jhat se baras bhi jaate. Ab jab Raghu click karte hain, to he invents the sight. हो या ना हो ही इन्वेंट्स दैट साइट एंड माई हम्बल एडवाइस टू ऑल दैट आई गैदर्ड हियर मैं तो बहुत खुश नसीब हूं मेरे कोई 15 जितनी भी किताबें बनी हैं लाइब्रेरी में है वहां भी और यहां भी रखी नहीं है बट आई वुड स्ट्रांगली रेकमेंड For you to take his books to bed, wake up as the sap rises, filling the stem, and watch the leaf unfold. Raghu, my profound pranams, my deepest respect for your incredible journey. May it never end. May it spawn many more journeys. And this idea of transmission, which I know is close to your heart, your son has taken up the issue of your legacy. Pedagogy, which is missing in our school systems to bring Raghu to them. It's sad that children, schools and colleges everywhere, not just in India, don't know the master of all lensmen. And I hope that corrects itself with all the facilities at our command at the moment. I would like to end with thanks. The last word is always with our hamsafars. And before food comes, and I know that takes 5 or 6 minutes, and if this was very intimidating,
where I ask questions, burning issues, and whatever you must have wanted to share just shrank. Here's the time. We have time till plates come onto the table, and if you want to carry a much more intimate dialogue with a master who I think he would be very happy to indulge. Purman कहते हैं कि अपने पूर्वजों को शुक्रिया धन्यवाद करना बहुत जरूरी है और उसके लिए मेरे बड़े भाई जो थे उन्होंने मुझे फोटोग्राफी शुरू कराई कि मैं उनके पास रहता था वहां सभी फोटोग्राफर आते थे मैं कहता था सारे पागल लोग हैं कैमराज लेंसेज फोटोग्राफ्स के अलावा कोई बात ही नहीं मेरे भाई के सूट केसेस में कपड़े नहीं होते थे वहां पे उनमें फिल्म प्रिंट्स और उनके नेगेटिव्स भरे होते थे तो जब ये डिजीज मुझे लग गई तो मेरे भाई शेर व शायरी में भी बड़ा इंटरेस्ट लेते थे तो उन्होंने एक शेर मुझे सुनाया था जो हमारे चाचा का है चाचा गालिब और वो शेर जब मैंने सुना तो मैं 22-23 साल का था तो इतनी समझ तो नहीं थी आ रही लेकिन एक फीलिंग बड़ी जोर से आ रही थी और वो शेर था कि रगों में दौड़ते फिरने के हम नहीं कायल रगों में दौड़ते फिरने के हम नहीं कायल आई एम नॉट बाउंड बाय द फैक्ट दैट ब्लड रन्स थ्रू माय वेन्स आल्सो अनलेस जब तक वो आंख ही से न टपके वो फिर लहू क्या है तो ये जो इंटेंसिटी थी ना मैंने कहा यार ये तो चाचा कोई साले का बच्चा होगा जो इतनी गहरी बात कर रहा है तो अब मैं जब भी काम करता हूं तो मैं ये सोचता हूं कि साले तेरी आंख से टपका या नहीं टपका है तूने आदत बना ली है या आज भी वो ड्रॉप करता है और मेरी मां कहती थी हम छोटे थे कि आप ना मरिए तो स्वर्ग ना जाइए हाँ, कि ये आग का दरिया है और डूब के जाना है मैं तो ये कहूंगा ये रोज का जीना है और रोज का मरना है ये आग का दरिया है और डूब के जाना है सो दिस इज व्हाट आई हैव लिव्ड और कसम से कहता हूं कि जितना पैशन मुझ में तब था जो शुरू हुआ था उससे कहीं ज्यादा आज है कसम से मेरे एक हमारी दोस्त ने उसने अपना एक अभी उनकी एनिवर्सरी थी बेगम अख्तर की तो उस शी सिंग्स वेरी वेल शी इज गॉट ब्यूटिफुल वॉइस तो उसने एक क्लिप भेजा अपनी आवाज का बहुत मीठी आवाज तो मुझे ये लगा कि इतनी मीठी आवाज अगर ये औरत पगला जाए कि ये मैं आखिरी बार गा रही मैंने देखिए मैंने संगीतकारों पर बुक की है मैंने ऐसे भी संगीतकार सुने हैं जो जब बजा रहे होते हैं या गा रहे होते हैं ऐसे बजा रहे होते हैं कि ये उनकी आखिरी बार है इसके बाद उनको मौका ही नहीं मिलना तो जो आंख ही से ना टपकेगा फिर वो लहू क्या होगा देखिए बींग गुड गाइज एंड डूइंग गुड थिंग्स एंड गुड म्यूजिक एंड गुड पेंटिंग इज नॉट गुड इनफ इन टूडेज वर्ल्ड जब तक कि आप पगला नहीं डाय करते हुए in terms of exploring the divine when the divine comes out comes down to play with you the magic becomes endless bas aur bhagwan bhagwan koi nahi sab jhoot jhooti baatein jhoota trap charon taraf se aapko gherne ka hai taaki aap uske aage soche bhi nahi aur jiye bhi nahi buddhu bana ke rakha hua hai jaise sarkar ke kai slogans maaf kijiyega आप ही आपके मिनिस्टर साहब आए थे ना उस दिन इसलिए कह रहे मिनिस्टर साहब का यहाँ होना हमारी प्रजातंत्र का एक हिस्सा है शो है यहाँ पर हम स्किल डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं जो भी सरकार है जो हमारे प्रधानमंत्री हैं जो हमारे मंत्री हैं वो हमारे जनता के चुने हुए प्रतिनिधि और अगर हमें जनता तक काम करना है पहुंचना है तो उनके प्रतिनिधि भी हमारे प्रतिनिधि सही बात है सदगुरु एक बड़ी अच्छी बात कहते हैं
कि देखो जिसको प्रधानमंत्री चुना पूरे देश ने तो ये हमारी जिम्मेवारी बन जाती है वी गिव हिम द बेस्ट बट वी ऑल्सो होप दैट ही गिव्स अस हिज बेस्ट एज वेल एब्सोल्युटली ट्रू थैंक यू वेरी मच दैट्स एब्सोल्युटली ट्रू